सबसे पहले हनुमान बाबा का याद रखियो भी अपना अपना जितना भी। बता दिए एक बार। सबसे पहले हनुमान बाबा पे। सबसे पहले हनुमान बाबा का। ठीक है माँ। माँ बस अभी कीलन करवाया था। हाँ, करवाया था। हाँ माँ। कितना समय हो गया? 2-1 साल तो हो गए होंगे। तो जब करा कोई फायदा नहीं हुआ। 11 दिन घर में गंगा जल के छिट्टे दे देना और घर में जो चीजें हैं वो बाहर निकाल देना और 11 दिन के छिट्टे के बाद 11 लोहे की कील ले आना मेरे पास और 2 हरे नींबू नींबू और हरे 8 लौंग। लाने 8 लोग फिर क्या नहीं है कील। अगली बार 11 दिन छिट्टे 11 देने दिन के बाद। शनिवार के दिन लाना 11 कीले 11 कील 11 2 हरे नींबू 2 हरे नींबू। घर में बाबू कोई चीज काटती है चमचिक कोई चीज बेचती है घर में ही बकरा वगैरह नहीं तो किसी भगत के बताया कोई घर में कोई पशु की हत्या ऐसा तो नहीं करा? नहीं नहीं ना क्या ना बताया तुम्हारे 2 नींबू के बाद? 8 लौंग 8 लोग 8 लोग ऐसा कुछ नहीं करा। कहीं मुर्गा दिया था। कभी हाँ। बहुत पहले जो है 60 साल की पूछा बताई ना तो हर चीज में ना। पता हो भाई। ना दिया मुर्गा, मैंने एक जगह दिया पैसे दिए। 7 साल तक की पूछा हुआ अब खाता है तो उसने मुर्गा ही था तो नहीं तो पैसे दिए हाँ थे। हाँ हाँ तो जी मुर्गा चढ़ाया। हाँ। इस मेरी बीमारी के बारे में कुछ भी आराम ना लगा। संकट कटेंगे ना। संकट कटेंगे बाबू तेरे घर पे ही छोड़ रखा है रोहू पे मसानी को हम दोनों के एक साथ कटेंगे, पूरे परिवार के बच्चे बिठा का लेना पूरे परिवार के। एक चूल्हे पे कटेंगे बाबू बस जो तुम्हारे एक बच्चे चूल्हे हो पे तुम? खाना हो जिसका। अच्छा तुम तुम्हारा दोनों अपना को तो आने अगर बच्चे आ सके तो ही आना। तुम्हारा अपना परिवार। अपना अपना परिवार। पायल की आवाज किसको सुनाई देती है? पायल की आवाज रात को। हाँ बच्चे इनको बच्चे जो हैं एक दिन ताला खूब ताला तोड़ रहा, कोई ताला खोल रहा तो उसमें डर माइक गए। नहीं करवा दो पहले हैं। माँ भी इतना ही कराओ पहले। बच्चे को भेज दो। बालक डर के भाग जाए। चलो ठीक है, आ जाओ घर। नियम से करना भाग जाओ, बाबू, उनसे कुछ भी समझो। काम समझ कर नहीं करना है, विश्वास से भाव से करना, आराम तब आएगा।